हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आप सब कैसे हैं? तो आज मैं आपको दिखाऊंगी हमारा खेत। ये आम का पेड़ था और मैं आपको दिखाऊंगी तोड़ी का। एक तोड़ी लगी हुई है, देखिए वहाँ पे। और अब मैं आपको दिखाऊंगी घिया, आई मीन्स लौकी। ये सब हमारे खेत में आपको मिल जाएगा। गाँव की दोस्त बात ही अलग होती है यार। देखिए कितना कितना खूबसूरत नज़ारा है। और देखिए केरी आम, देखिए मेरे पेड़ में कितना आया है।